क्या आपके भी फ़ोन में आवाज़ नहीं आ रही है? जैसे आपको कोई कॉल करता है या फिर आप कोई सॉन्ग वगैरह सुनते हो तो क्या होता है कि आपके फ़ोन में आवाज़ नहीं आता है, एकदम वॉल्यूम एक जरा नहीं आता है। तो ये प्रॉब्लम आपको फेस करने को मिल रहा है। तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व कर पाएँगे, चलिए इस वीडियो में जानते हैं। तो इस वीडियो में आपको 2 ट्रिक बताने वाला हूँ और 2 ट्रिक बस आपको फॉलो करना है। दोनों ट्रिक देखने के बाद ईज़िली आपके फ़ोन में आवाज़ आएगी, 100% गारंटी देता हूँ। तो कैसे, चलिए इस वीडियो में जानते हैं। फर्स्ट ट्रिक मैं आपको बता देता हूँ। आपको फर्स्ट ऑफ ऑल अपना सेटिंग एप्लीकेशन ओपन कर लेना है। जैसे आप सेटिंग एप्लीकेशन ओपन करेंगे तो आपको क्या करना है, जस्ट यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा साउंड एंड वाइब्रेशन का, आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा मीडिया रिंगटोन नोटिफिकेशन अलार्म। तो ये वाला आपका जीरो पे होगा, एकदम ऑफ होगा। तो आपको फर्स्ट ऑफ ऑल इसे ऑन कर लेना है, सबको फुल वॉल्यूम कर लेना है आपको। जैसे आप सब फुल वॉल्यूम करेंगे तो क्या होगा, आपके फ़ोन में ऑटोमेटिकली आवाज़ आने लगे, कोई कॉल करेगा या फिर सॉन्ग भी सुनिए कुछ भी, तो आपका आवाज़ आएगा एकदम फुल। यहाँ से देख सकते हैं फुल भी है। और दूसरा ट्रिक मैं आपको बता देता हूँ, अगर ये ट्रिक काम नहीं किया तो दूसरा ट्रिक, ऐसे तो 100% दोनों ट्रिक काम करेगा। तो दूसरा ट्रिक आपको क्या करना है, जस्ट यहाँ पावर बटन पे प्रेस करना है, उसके बाद आपको रीस्टार्ट वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद जो फ़ोन का पैटर्न वगैरह अगर आप देखे होंगे तो वो आपको दे देना है। देख सकते हैं फ़ोन का पैटर्न देने के बाद जस्ट यहाँ पे रीस्टार्ट होने लगा हमारा फ़ोन। तो रीस्टार्ट होने के बाद ओपन करके मैं आपको दिखाता हूँ। देख सकते हैं हमारा फ़ोन यहाँ पे रिस्टार्ट होने लगा है। जस्ट यहाँ पे कुछ सेकंड में क्या होगा, हमारा फ़ोन यहाँ पे रिस्टार्ट हो जाएगा। तो रिस्टार्ट होने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ। देख सकते हैं हमारा यहाँ पे फ़ोन रिस्टार्ट हो चुका है। तो जस्ट यहाँ पे पैटर्न देके मैं फ़ोन अनलॉक कर लेता हूँ पहले। फ़ोन अनलॉक कर चुका हूँ। तो ये 2 ट्रिक आपको करना है, जो ट्रिक मैं आपको बताया हूँ, रिस्टार्ट करना है, वहाँ से वॉल्यूम बटन को आपको बढ़ाना है। तो ये 2 ट्रिक करने के बाद 100% गारंटी देता हूँ कि आपका जो प्रॉब्लम आपको फेस करने को मिल रहा था वो प्रॉब्लम ईज़िली सॉल्व हो जाएगा। आपके फ़ोन में ईज़िली आवाज़ आने लगेगा। अब चाहे कोई कॉल करेगा या फिर आप कोई गाना सुनोगे। तो उम्मीद है आपको वीडियो समझ आया होगा। अगर हमारे चैनल पे नए हैं तो एक लाइक एंड एक सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में।